नमस्कार दोस्तों, मैं बुद्धि विलास रायकवार आज आपके लिए लेकर आया हूं। दोस्तों, हमारा क्या होता है, कभी कभी इंजन हमारा चलते चलते बंद हो जाता है और हीट ज़्यादा इंजन होता है। तो दोस्तों, होता क्या है, मान लो अगर कभी भी आपका इंजन चलते चलते बंद हो जाए या तो फिर ज़्यादा हीटिंग समस्या है। तो दोस्तों, होता क्या है कि हीटिंग समस्या में पहली तो हमारी जो रिंगें होती हैं वो ख़राब हो जाती हैं, और दूसरी बात जो होती है, जो हमारी सीआर वायरिंग होती है दोस्तों, जो कनेक्टिंग में लगती हैं। दोस्तों, मैंने इसका काम किया था, थोड़ा सा जल्दी था, इसीलिए मैं इसका रिपेयरिंग का वीडियो दोस्तों मैं इसको अब नहीं बना। अगला वीडियो में दोस्तों इसका समस्या के साथ आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों, अगर बीच में अगर कैसी कोई समस्या आती है हीटिंग की, तो दोस्तों उसको ठीक कैसे करना है, तो यही मैं बताना चाहता हूँ दोस्तों। तो सबसे पहले इसमें जो हमारा 8 HP का है, तो इसकी रिंगें चेंज कर दीजिए आप। और जो हमारी सीआर होती हैं, सीआर वायरिंग, और कोई बिगन बोलता है, कोई ब्रास बोलता है, तो आप उनको अच्छे से चेक कर लें अगर हीटिंग समस्या आ रही है दोस्तों। अगर इतने के बाद दोस्तों अगर हीटिंग समस्या हमारी ख़त्म नहीं हो रही, तो दोस्तों इसमें एक ये जो दोस्तों नोजल होता है हमारा, ये नोजल क्या होता है, कभी कभी मतलब चलता है, इंजन स्टार्ट होता है, पर ये जाम मारने लगता है, मतलब जाम होने लगता है। तो क्या होता है, इससे हीटिंग समस्या ज़्यादा आती है। और दोस्तों, इसमें हीटिंग समस्या का और एक और कारण होता है दोस्तों। अब हीटिंग समस्या का देखिए, जैसे हमारा इनलेट वाल्व होता है, इनलेट वाल्व कहीं कहीं लूज हो जाता है, मतलब तो हमारा एयर जो है वो ज़्यादा नहीं पाता इंजन, तो इसीलिए हीटिंग समस्या आता है दोस्तों। तो जो मैंने चीज़ें बताई, अगर आपके पास साथ ऐसी समस्या कोई आ रही हो दोस्तों, तो आप इतना चेक कर लीजिए, तो आपकी ये समस्या ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, मैं